अभी किधर नहीं, अभी चलो चाय पीने, बस हो गया। अब भी सर्विस की है। तूफानी राइडर देगा क्या? हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो अभी मैं निकल रहा हूँ बाइक सर्विस में देने के लिए, क्योंकि मैं कल एक राइड पे गया था नेरल नियर टू माथेरान। तो वाइफ के साथ मैंने ये बाइक से राइड किया। राइड मुझे कंफर्ट लगा। इसके अंदर एक चीज़ का मुझे कल प्रॉब्लम लगा कि जिसकी जो सीट है, जो ओरिजिनल जो कंपनी ने बनाई हुई, वही चीज़ अभी भी इसमें है। तो वो अभी तक चेंज नहीं हुई एक बार भी। तो उसके अंदर थोड़ा कुशन डाल के बैठते हुए थोड़ा कंफर्ट लगे, आगे की सीट भी और पीछे की सीट भी। और कुछ मुझे यहाँ पे इसके ऊपर नाम ऐड करना है मेरे यूट्यूब चैनल का और इंस्टाग्राम आईडी का, वो भी आज कर दूँगा। तो कॉटन ग्रीन जाने का यही रीज़न है कि जो बंदा है ना, वो मैकेनिक, वो सर्विस सेंटर में ही काम करता है। तो जिस दिन उसका वीक ऑफ रहता है, वो उस दिन काम लेता है हाथ में। तो उसको R15 के बारे में या यामा के बाइक्स का अच्छा नॉलेज है। तो उसको पता है कि ये इंजन लाइट का हो गया या ABS का क्या इशू है, क्या नहीं। तो मुझे भी वही बेटर लगा कि वही बंदे के पास जाऊँ, इसलिए मैं उससे के पास जा रहा हूँ अभी। मैं तो मेरे यहाँ से 1 किलोमीटर भी नहीं था, वहाँ पे जो मेरा मैकेनिक है इमरान करके, वो भी सही करता है सर्विस। पर जो टेक्निकल जो इशू है इसमें, वो आई थिंक वही रिजॉल्व कर सकता है सर्विस वाला ही, सर्विस सेंटर वाला। सॉरी, ऐसा नहीं कि इमरान ने नहीं किया होता, उसने भी किया होता। फिर भी एक मेरे फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि तू उसके पास जा, जो ये चीज़ें मेरे साथ भी हुई थी तो उसने रिजॉल्व करके दिया था। देखते हैं अभी। यही है वो जगह। पहुंच गया सही से यहाँ पे। अरे मैं चले गया आगे, फिर देखा मैं लाइक वो स्काई वॉक वगैरह तो लगा ही नहीं था मेरे को। ये भी एक टाइम पे मेरी फेवरेट हुआ करती थी, CBR, यही कलर। ये देखो गाइस, ये चेन में से ये चीज़ निकला। ये कुछ फेदर है, किस चीज़ का भी पता नहीं। तो ये नहीं ध्यान देने का नतीजा है। और अब ये फुटरेस्ट देख सकते हो, ये इसका देखो कितना है सरफेस, और इसका देखो। तो ये भी उन्होंने लाया नया, ये भी चेंज कर देंगे, क्योंकि ये सिंगल स्टैंड पे खड़े रहने से ना, लोग बैठते हैं ना, तो एक पैर दे दे के इसको इतना क्लीन किया हुआ है, तो इससे पैर स्लिप होने के बहुत चांसेस होते हैं। तो मेरे साथ एक बार हुआ है ये राइड पे। तो अभी ये उन्होंने नया लाया, ये नया चेंज कर देंगे। वो गाइस, यही वो सॉकेट है जो ये देखो कितना डीपली टूटा हुआ है। तो इसके लिए पूरा वायरिंग चेंज करना पड़ रहा था, और वही सॉकेट मिल गया। तो अभी सॉकेट इसमें लगेगा, एंड देन वो इंजन का लाइट दिखाना बंद हो जाएगा। ये मेरा फ्रेंड है यश, आपने इसके भी पहले भी वीडियो में देखा रहेगा इसको। इसके वजह से आज मेरी बाइक अच्छे से बन गई, क्योंकि इसका ही फ्रेंड है सर्विस वाला, जो अजद भाई है। अच्छे से सर्विस हो गई है अभी, पूरा टोटली एज अ सर्विस सेंटर वाला काम हो गया मेरे बाइक का। तो चलो बाइक पे मिलते हैं। अभी पता चला कि यश क्यों आगे रहता है सबसे, तो यश का बाइक लेना पड़ेगा फिर।
ये रुकने का नाम ही नहीं लेता है भाई, इसकी राइडिंग ही अलग है। तो अभी यहाँ पे माटुंगा के सर्कल के पास नियर टू खालसा अड्डा के पास रुके हैं अभी। तो जो मेरे साथ यश है वो बोल रहा था यहाँ की चाय बहुत फेमस है, ये काली चाय। अभी मैं जा रहा हूँ ऐसे साइन कोलीवाड़ा, जो मैंने आपको बताया था, जो सीट का जो मेरे कंसर्न है वो रिजॉल्व करने के लिए, मतलब उसमें कुशन ऐड करने के लिए। कुशन थोड़ा ऐड करूँगा एंड वो जो नेम आपको मैंने बताया इसके पहले भी कर रहा है, उसको टोविंग देने आ नहीं रहा है एक्टिवा से। अच्छा यही है कि जावेद भाई? जावेद भाई ये आप ही हो गया जावेद भाई? यही है जावेद भाई। पैसा नहीं है? नहीं क्या है और मेरे को पूछ रहे हैं बहुत दिन के बाद में, कहाँ गए थे? ये देखो इंस्टा आईडी भी, पीछे सिग्नेचर भी, और इसको ब्लैक फिल्म कर दिया। ये हमारे जावेद भाई, कभी आना है तो जावेद भाई के पास आना। अल्लाह हाफिज़। और दो मेरे फ्रेंड यश और आदित्य। हे पंजाब बँक कडून का इथून ट्रॅफिक बघ। यश का बीच में रहने दे, उसका नेकेड है ना। Still I wonder, 'cause it isn't too clear. I don't want no trouble, tired of the lies. You found yourself another, heart as cold as ice. I'm trying to recover, do you even realize? वो किया क्या तूने इंजन का, ये साइलेंसर की पाइप का? I'm thinking everything. चल बाय।